हेलो एवरीवन, मैं हूं अंबुज। इस वीडियो में बात करूंगा कि आईफोन 12 और आईफोन 12 में साउंड का अगर इशू है तो आप उसको कैसे रिजॉल्व कराओगे। साउंड रिलेटेड इशू है कि जो आपका फ़ोन का रिसीवर है वो साउंड इमिट नहीं करता जब आप कॉल करते हो या रिसीव करते हो। तो वैसे अगर आपके फ़ोन में प्रॉब्लम आ रही हो तो आप जाके सर्विस सेंटर पर ठीक कर ले तो बेहतर होगा। और एप्पल इस चीज़ को फ्री ऑफ कॉस्ट करने वाला है। तो बता दूं कि ये सिर्फ आईफोन 12 और आईफोन 12 प्रो के लिए है। और उसमें भी ये स्पेसिफिक बताया है कि जिसका मैन्युफैक्चरिंग अक्टूबर 2020 और अप्रैल 2021 के बीच में जिसका मैन्युफैक्चरिंग हुआ है जिस फ़ोन का, उसके लिए अगर साउंड का इशू आ रहा है तो आप एप्पल के सर्विस सेंटर से उस साउंड के इशू को रिजॉल्व करा सकते हो। और इसके लिए भी कुछ कंडीशंस बताए हैं। कंडीशंस में बताया है कि आपका अगर आप सर्विस सेंटर अपने फ़ोन को ले जाते हो तो वो कम्प्लीटली ठीक होना चाहिए। जैसे मान लो कि उसका स्क्रीन टूटा नहीं होना चाहिए या किसी और चीज़ का प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। जैसे मान लो कि जैसे स्क्रीन टूटा होता है तो जब रिपेयर के टाइम में स्क्रीन को खोलना होता है तो उस केस में जब तक आपका स्क्रीन रिपेयर नहीं होगा, ठीक नहीं होगा, तब तक वो आपके स्क्रीन को रिपेयर नहीं करने वाले। उन्होंने क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि आईफोन 12 और आईफोन 12 प्रो में कोई इसी तरीके का डैमेज नहीं होना चाहिए। और अगर डैमेज वगैरह होता है तो ये रिपेयर होगा, जो साउंड का इशू है उसको ठीक करेंगे तो उसके लिए एडिशनल आपको चार्जेस भी लग सकते हैं। एक चीज़ और एप्पल ने मेंशन किया हुआ है कि अगर आप फ़ोन को किसी दूसरी कंट्री से परचेज करते हो तो ये मतलब कि रेस्ट्रिक्ट कर सकता है। जैसे मान लो कि आप यूएस से परचेज किए हो तो वो जो आपका फ़ोन है वो सिर्फ यूएस में रिपेयर होगा। तो हो सकता है कि आप सर्विस सेंटर ले जाओ तो आपका ठीक नहीं करे। तो ये मतलब कि कंट्री स्पेसिफिक कर दिया है। और ये चीज़ बता दूं कि ये जो साउंड का इशू है आप परचेज करने के 2 साल के बाद भी ठीक करा सकते हो। 1 साल के बाद तो वारंटी स्टेटस खत्म हो जाता है, लेकिन जो साउंड का इशू है वो 1 साल के बाद भी मतलब 2 साल तक उसको ठीक करा सकते हो। अब बात करता हूँ कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपका जो फ़ोन है वो इसका मैन्युफैक्चरिंग अक्टूबर 2020 से अप्रैल 2021 के बीच में हुआ है। तो उसके लिए मैं आपको बताता हूँ कि एक वेबसाइट है, उस पे जाके अपना सीरियल नंबर अपने फ़ोन का डालोगे तो वो सारा इन्फॉर्मेशन बता देता है। तो दोस्तों ये साइट है एसेंट डीप इन्फो। इसमें आपको अपना सीरियल नंबर डालना है। तो मैं अपने जो आईफोन XR है इसका सीरियल नंबर डालता हूँ, चेक करता हूँ कि इसका क्या स्टेटस बताता है। आईफोन का सीरियल नंबर पता करने के लिए आपको आईफोन के सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में आप जाओगे जनरल में। जनरल में जाओगे तो सबसे ऊपर दिखता है अबाउट। अबाउट में जाओगे तो फ़ोन का सीरियल नंबर यहाँ पे दिख जाएगा। तो ये सीरियल नंबर आपको टाइप करना है। तो दोस्तों इस सीरियल नंबर को इसमें पेस्ट करता हूँ, ऑलरेडी लिख कर रखा हूँ इसमें। तो यहाँ से शो इन्फो करते हैं। जब भी आप इस वेबसाइट को ओपन करोगे तो इस तरीके का आता है, मतलब कि आपको वेरीफाई करना पड़ेगा, मतलब कि आप ह्यूमन हो। अब देखो दोस्तों, ये मेरा फ़ोन है, ये ब्लू कलर का है, इसमें भी साफ इंफॉर्मेशन दिख रहा है सीरियल नंबर के साथ। अब यहाँ पे बता दूं कि ये जो मैन्युफैक्चरिंग हुआ है ये 2019 में इसका मैन्युफैक्चरिंग हुआ है और जो वीक है वो 36 वीक में है। मतलब 2/9 से, मतलब कि 9th मंथ में 2 तारीख से लेकर 8 के बीच में इसका मैन्युफैक्चरिंग हुआ है। तो टोटल इसका जो अभी तक मतलब कि इसका जो एज हो गया है 2 साल 2 मंथ का हो गया है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि जो आपका आईफोन 12 है उसका मैन्युफैक्चरिंग डेट आप पता कर सकते हैं। या इनफैक्ट मतलब अदर किसी फ़ोन का भी आप मैन्युफैक्चरिंग डेट पता करना चाहते हैं तो इस तरीके से पता कर सकते हैं। तो यही था, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब भी करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस एंड हैव अ नाइस डे।